ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇਹ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤੇਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲਿਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨੇ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਉ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਅਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹੇ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ,
ਵਾਜੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਵ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤੇ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੁਇਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਨ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਨ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ ਸਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹੈ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਹੈ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ
पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताले, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल। सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आईया बुरे आईया, वाचै धर्म हदूर, करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर, जिन्नी नाम ते आया गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल, जिन्नी नाम ते आया गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक ओंकार सतनाम करता पुरख, निर्भौ निर्वैर अकाल मूरत, अजूनी सैभं गुर प्रसाद, जप आद सच जुगाद सच, है भी सच नानक हो से भी सच। सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार, चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार, भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार, सह स्याण पालक हो हे ता इक न चले नाल, किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ना। राम सिमर राम सिमर है तेरे काज है, राम सिमर राम सिमर राम सिमर राम।
Sadhu, Ram, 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 Sadhu, Ram
शरण विश्रामा साधु राम शरण विश्रामा हर से बोलिए धन गुरुनाथ समझा रहे हैं पाचा। ये बहुत गहरी विचार समझा रहे हैं शब्द में, समझ में आ जाए तो जीने का सलीका ही बदल जाए। हर से बोलिए धन गुरुनाथ मन मान जाए, इसीलिए तो बैठे हैं गुरु के चरणों में कि मन मान जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। साधो राम शरण विश्रामा, विश्राम विश्राम पॉइंट डॉट डालते हैं कि लाइन खत्म हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रहाओ विश्राम, शब्द में पंक्ति में रहाओ आता है, जहां रहा होता है इसका भाव होता है ठहर जा, ठहरो, ठहराओ विश्राम, समझो इसको। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। विश्राम आराम, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस शरीर को तंदुरुस्त रखने के लिए भाग दौड़ करने की जरूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो लोग पैसे वाले हैं, मेहनत नहीं करते, ऑफिस में बैठे रहते हैं, वो अपने शरीर को तंदुरुस्त रखने के लिए जॉगिंग करते हैं, वॉक करते हैं, जिम लगाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर नहीं लगाएंगे तो शरीर बीमार पड़ जाएगा, शुगर हो जाएगी, कई बीमारियां हो जाएंगी। इस तन को तंदुरुस्त रखने के लिए एक्सरसाइज की जरूरत है, दौड़ भाग की जरूरत है। अगर चलेगा तो सही रहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन का उल्टा है, मन को तंदुरुस्त रखने के लिए इसे विश्राम की जरूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारा मन दौड़ता ही रहता है, मन चंचल है, नींद में भी चलता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सपने देखता है, दिमाग चलता रहता है, लड़ रहा होता है किसी से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पाचा कहते हैं शरीर को तंदुरुस्त रखने के लिए तुझे भाग दौड़ की जरूरत है, और इस मन को भाग दौड़ से रोकने के लिए विश्राम की जरूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये विश्राम, ये विश्राम, ये स्टॉप केवल और केवल नाम कर सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस मन को कोई काबू कर सकता है तो केवल नाम। इस बेलगाम घोड़े को नाम की लगाम की जरूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यही पंक्ति है साधु राम शरण विश्रामा, राम की शरण में आ जा, विश्राम कर ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सहज अवस्था का आखिरी गुण है विश्राम। दास ने तीन दिनों में जो सहज अवस्था की बातें बताई ना सात संगत जी, बहुत शॉर्ट में बताई है। बीच में इतने सारे पहलू है कि अगर सहज अवस्था को डिटेल में लेने लग जाएं तो चालिया भी कम पड़ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर आज ये दास टॉपिक लेके इस टॉपिक को आगे नहीं बढ़ाएगा, क्योंकि मिक्स रिव्यूज़ हैं लोगों के। कई कहते हैं कि बहुत अच्छा है, कई कहते हैं भाई साहब बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
हर तरह की संगत है और ज्यादा करके तो हम बच्चे ही है ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु मेहर करे। एक बात यहाँ पे समझ लेना था सात संगत जी, देखिए सुनकर लगता है कितना टफ है, हम नहीं कर सकते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ध्यान से समझना इस बात को, सुनकर लगता है इतना मुश्किल है, हम तो कोई पहुंच ही नहीं पाएंगे, ये ख्याल कभी भी मन में मत लाना, कभी भी नहीं। हम तो कभी भी नहीं पहुंच सकते, चाहे इससे भी कई गुना ज्यादा मेहनत कर लें। यहाँ पर वर्तता है गुरुप्रसाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसकी शरण में बैठे हो इसकी ताकत पर विश्वास रखो, अपनी ताकत पर नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये चाहे तो गुरुप्रसाद अभी वर्ता दे, कोई विनम्रता से गिर जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सारी अवस्थाएं जो कुछ भी है, ये मेहनत करना हमारा फर्ज है, पर मेहनत को रंग पहले दिन ही लगा देना है कि कई जन्मे लगाना इसके हाथ में है। ये गुरु नानक की ताकत पर विश्वास रखो, अपनी मेहनत और हिम्मत पर नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कभी मत ये सोचना मन में कि हम ये इस अवस्था तक नहीं पहुंच सकते, हम तो कुछ भी नहीं पहली अवस्था तक नहीं पहुंच सकते। पर अगर ये चाहे, इतिहास देख लो, किसी ने सेवा करके प्रसन्न कर लिया, किसी ने प्रेम भावना से प्रसन्न कर लिया, गुरु ने निगाह भर के देखा, वो अवस्था दे दी सहज अवस्था जो कितनी घालना के बाद जन्मों के बाद मिलती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु चाहे तो एक सेकंड में दे दे, इसकी मर्जी है, ये रास्ता में बताया हुआ है। घाल ना मिलियो, सेव ना मिलियो, मिलियो आए अचिंता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि मैंने घाल ना खाली, मेहनत की नहीं मिला, मैंने सेवा बहुत पूजा की, बहुत सेवा की, बहुत उसको सेवा, बहुत नाम जपा, फिर भी नहीं मिला, पर अचानक आके मिल गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर मस्कीन जी इस बात को समझाया करते डिटेल में, घाल ना मिलियो, सेव ना मिलियो, मिलियो आया। चिंता का भाव ये नहीं है कि घाल ना घालनी नहीं है, सेवा करनी नहीं है, घाल नहीं मिला। हमें यही लगना चाहिए कि हमारी घालना से नहीं मिलेगा, हमें यही लगना चाहिए, यही विनम्रता है कि मेरी सेवा से नहीं मिलेगा, मैं सेवा सही ढंग से नहीं करता, मैं नाम सही ढंग से नहीं जपता, मुझे कुछ भी नहीं आता, मैं तो अत का पापी हूँ, एक तरफ नाम जप रहा होता हूँ, एक तरफ पाप कर रहा होता हूँ, मुझे नहीं मिल सकता। मन में यही भावना रहनी चाहिए, मैं नहीं पा सकता। पर ये गुरु कौन सा है? चरण शरण गुर एक पेंडा जाए चल, सतगुर कोट पेंडा आगे लेते हैं। महापुरुष समझाते थे सिर्फ इतना कर लो, एक कदम उठा लो। एक कदम क्या है? जब नाम जपो, कान सुने, ध्यान कानों में, सुरत कान को सुने जो शब्द आ रहे हैं, इतना हमने करना है, एक पहला कदम है। बाकी सारा सिस्टम ऑटोमेटिक है, हमें कुछ करना नहीं है। अपने उस बेकरी से यहाँ पहुंच जाएगा, यहाँ से पसंती पे पसंती से परा, ये गुरु का काम है। बेकरी से मधुमा पे लेके जाना, मधुमा से पसंती, पसंती से परा, ये गुरु का काम है, हमारा नहीं। हमने सिर्फ पहला कदम उठाना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम इतना भी नहीं उठाते, चलो पूरा पूरा हम दो दो घंटे मन श्रुति नहीं जोड़ सकते, हमारी कैपेसिटी नहीं है, पांच मिनट तो करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 10 मिनट तो करो, आहिस्ते आहिस्ते समय बढ़ाओ, 20 मिनट तो करो। ये मत सोचो कि हम नहीं पहुंच सकते, हम नहीं पहुंच सकते, पर ये पहुंचा सकता है, तरस आएगा इसे कि ये कोशिश कर रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और फिर जीवन का मकसद भी तो यही है, क्यों नहीं पहुंचना है, क्यों नहीं करना है, मकसद ही जब ये है, करना ही पड़ेगा, चाहे 100 जन्म ले लो, करना ही पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और इसमें तो विश्राम है, हम जिसे मेहनत समझ रहे हैं यही तो आराम है। कृष्ण जी कहते हैं भगवद गीता में, कहते हैं दुनिया मूर्ख है, समझ ही नहीं पाई। कहते हैं इस सृष्टि में हर कर्म, कोई भी कर्म कर लो, वो थकावट है, कृष्ण जी कह रहे हैं। और एक ही नाम स्मरण और भक्ति, कहते हैं एक यही चीज है जो विश्राम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुनिया का हर कर्म थकावट है, केवल थकान है, केवल नाम जपना ही तो विश्राम है, आराम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम समझ नहीं पाए, हमें लगता है नाम जपना बड़ा मुश्किल है, ये आराम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुश्किल तब तक है, आखण औखा साचा नाव, वाणी कहती औखा है, पर तब तक जब तक चाव नहीं पैदा हो गया, प्रेम नहीं पैदा हो गया। जब भूख लग जाए ना, जिसे प्रेम पैदा हो जाए वाणी पढ़ने में, फिर तो वो कहता है बस कोई बुलाए नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। विश्राम, गुरु तेग बहादुर साहब जी कहते हैं, सहज अवस्था के गुण बता रहे हैं, श्रवण कीजिए। माई माई मैं
ते छूटे हो कर बैठो विश्राम। मन मेरो तावन ते छूटे हो कर बैठो विश्राम। हर से बोलिए धन गुरु माई। हे माता, मैंने नाम का धन पा लिया है। धन गुरु नानक, ड्राई कीजिए बेटा। धन गुरु नानक, प्लीज ध्यान इस वक्त इधर रख लीजिए या उसको बिठा दीजिए। इस वक्त इधर उधर ध्यान मत दीजिए। धन गुरु नानक। माई में धन पायो हर नाम, मन मेरो धावनते छूटो कर बैठो विश्राम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु तेग बहादुर साहब जी कह रहे हैं कि जब से मैंने नाम का धन पा लिया, मेरा मन जो दौड़ता रहता था टिकता नहीं था। हम कहते हैं ना, मन भाई साहब वाणी पढ़ने बैठती है, मन भागता है, जुड़ता नहीं, टिकेगा जब इस तरह से जपेंगे नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पहली स्टेज है सात संगत जी, जबान बोले कान सुने सुरत उसे जुड़ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कान तभी सुनेंगे जब ध्यान होगा, तो नहीं तो कान के अंदर आवाज जाती है पर मन नहीं सुनता क्योंकि ध्यान कहीं और है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और अवस्था एक साथ नहीं मिलती, अब अमृत वेले उठते हो। अमृत वेले का लाभ ही ये है, कोई शोर नहीं, कोई शराबा नहीं, सारे महापुरुषों की एनर्जी मिल रही है, सब कुछ मिल रहा है। सारे संत महापुरुष इस वक्त जाग रहे हैं। जागे संत जना मेरे राम प्यारे, सब जाग रहे हैं इस वक्त। जितने भी कमाई वाले महापुरुष हैं उनकी पावर हमें मिल रही है। मन बड़ी आराम से जुड़ जाता है, बस ध्यान दे दो उस पर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नित्यनेम करो, फर्ज निभाओ, पर कुछ समय सिमरन में बिताओ, जाप करो अकेले बैठ कर। वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु, वाहे गुरु। बस ये कान सुन ले, ध्यान कानों में चला जाए। ये काम हमने सिर्फ करना है, सिर्फ इतना करना है बस। बाकी जो अवस्थाएं बताई वो गुरु देता है एक एक करके, ऑटोमेटिक सिस्टम है ये। अगर रास्ता नहीं पता चलेगा तो कोई महापुरुष भेज देगा वो समझाने के लिए कि ऐसा करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये उसका काम है, हमारा काम बस इतना है अमृत ले उठना और सुरत जोड़कर अपने पूरा कोशिश करके ध्यान जोड़ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अरदास करके बैठो ना। अच्छा, मेरी हैसियत नहीं, मेरी कैपेसिटी नहीं कि मैं तुझसे अपनी तार जोड़ सकूं, तू तरस कर, तू जोड़ दे कनेक्शन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। देखिए महापुरुष ऐसे किया करते थे। बाबा नंद सिंह जी घटना सुनाते थे, कहते थे वो जंगल में बैठे हैं महात्मा, वो कह रहे हैं अरदास करके बैठ रहे हैं समाधि में, कहते हैं वो अरदास कर रहे हैं कि मैं तुझे नहीं देख सकता, मेरे पास वो आंखें नहीं, मैं तुझे सुन नहीं सकता, मेरे पास वो कान नहीं कि मैं तेरी आवाज़ सुनूं, पर तेरे पास वो आंखें हैं, तेरे पास वो कान है, तू तो निरंकार है, तू मुझे देख सकता है, तो मैं तेरी याद में बैठने लगा हूं, मेरे पे मेर भरी निगाह कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते ये अरदास करके बैठता था, ये प्रेमा भक्ति है, ये मान लेना कि वो देख रहा है बहुत बड़ी बात है। सीसीटीवी कैमरा लग जाए आदमी गलत काम नहीं करता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। स्पेशली लिख के लगाते हैं सीसीटीवी कैमरा लगा है ताकि आदमी गलत काम ना करे, डर जाए। जब एक ज्ञान हो जाए कि गुरु देख रहा है, बहुत बड़ी अवस्था है ये। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। साधो राम शरण विश्राम, एक राम की शरण ही है जहाँ पर जाके आराम मिल सकता है राम की गोद में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर राम जो सब में रमा हुआ है, सृष्टि के कण कण में राम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कितनी कमाल की बात है, ये बात बहुत कम लोग जानते हैं। राम जी है त्रेता युग में, पर राम जी का नाम सतयुग से है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये पहलू और हो जाएगा, आइए पंक्तियां पढ़िए। साधो साधो शरण
राम राम शरण विश्राम गर्मी में अमृत परपूर है मन मुखा साध न पाया जो कस्तूरी मृग न जाने प्रमदा परम पुलाया। हर्ष बोलिए धन गुरुनाथ गुरु अमरदास जी समझा रहे कि घर ही में अमृत भरपूर है मन मुखा साध न पाया घर का है हृदय को प्यार से बोलिए धन गुरु नानक कि इस घर में इस हृदय में ही अमृत है जिसे तू ढूंढ रहा है बाहर प्यार से बोलिए धन गुरु नानक बाबा उस घर में ही परमात्मा है पर हम ढूंढ रहे हैं बाहर सुख है भीतर ढूंढ रहे हैं बाहर कार में सुख ढूंढ रहे हैं बंगले में ढूंढ रहे हैं परिवार में ढूंढ रहे हैं घरवाली में ढूंढ रहे घर वाले में ढूंढ रहे जहाँ है नहीं वहां मिल ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये कहते हैं जैसे मृग का है हिरन को उसके भीतर कस्तूरी होती है उसे खुशबू आती रहती है सारा जीवन दौड़ता रहता है कि खुशबू कहाँ से आ रही है पर ये जान नहीं पाता कि भीतर ही है कस्तूरी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहती है हमारी हालत भी वही है नाम भीतर है सुरत जोड़नी है केवल कान सुने ध्यान जोड़ना है भीतर प्रकट हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जाना भीतर है ढूंढ बाहर रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कभी कहां कभी कहां कभी कहां सुख भीतर है नाम भीतर है प्रभु परमात्मा भीतर है सुरत जोड़ेंगे भीतर उतरना इसे ही तो कहते हैं कि सुरत को अंदर ले जाना अंदर ही सब कुछ है पर हम बाहर ढूंढ रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो एक माई नहीं शाम का समय सूरज ढल गया एक माता अपनी झोपड़ी के बाहर कुछ ढूंढ रही है मिट्टी में हाथ घुमा रही है रास्ते में बहुत लोग देख रहे हैं पर आगे बढ़ने पर एक दयावान आ गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तरस आया कि बुजुर्ग माता कुछ ढूंढ रही है मैं मदद कर देता हूँ। माता क्या ढूंढ रही है कह लगी मेरी सोई गुम गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते मैं ढूंढ देता हूँ तुम्हें दिखाई नहीं देगी तुम्हारी आंखें कमजोर है तो वो ढूंढता रहा काफी समय ढूंढता रहा सोई ना मिली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आखिर में पूछते माता थोड़ा सही ढंग से बताओ कहाँ गिरी थी तो मैं वहाँ ढूंढू क्योंकि मैं थक गया हूँ ढूंढ ढूंढ कर। कहने की बेटा सोई तो घर के अंदर गिरी थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। कहते माता क्या कहूँ मैं बड़े हो आप पर अगर भीतर गिरी है तो बाहर क्यों ढूंढ रहे हो। कहती भीतर अंधेरा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाहर रोशनी है लैंप लगा हुआ है बाहर रोड की लाइट तो बाहर ढूंढ रही हूँ दिख जाएगी अंदर तो अंधेरा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। समझ गया माता मूर्खी है कि बात को समझती नहीं अगर अंदर अंधेरा है तो अंदर नाम का दीपक जलाना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारे अंदर भी अंधेरा है जैसे वो माता मूर्ख हम भी मूर्ख सुख ढूंढ रहे हैं बाहर सुख बाहर नहीं मिलेगा कुछ भी कर लो। इंसान जो चीज पाना चाहता है उसकी अरदास करता है जब पा लेता है फिर उसे पता चलता है इसमें तो कुछ भी नहीं था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फिर दूसरी चीज के पीछे पड़ जाता है। ये दास ने पहले भी उदाहरण दिया था मैंने अपनी आंखों से देखा है। मेरा एक दोस्त पूरी पूरी रात नित्यनेम करता था मैंने कहा क्यों करता है कहते मुझे उस लड़की से प्यार है उसे घर वाले मान नहीं रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पूरी रात नित्यनेम कर रहा हूँ कि वो मुझे मिल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब दुनियावी चीज है करते हैं पूरी पूरी रात जाके मूल मंत्र का जाप करना सुबह तक शादी हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। होनी थी छोटी चीज मांग रहे गुरु को मांगता गुरु मिल जाता पर ये मांग रहा था लड़की मिल गई। अब समझ गए होगे अब आगे क्या हुआ अब फिर नाम जप रहा है कि जान छूट जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। हम जहां सुख ढूंढ रहे हैं वहां सुख नहीं है किसी भी चीज में नहीं है सिवाय नाम के और नाम भीतर है। जब भीतर उतरेंगे मन जोड़ेंगे
अंदर प्रकाश हो जाएगा, प्रकाश हो जाएगा, जो नहीं दिख रहा अदृष्ट है, निराकार है, साकार हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और यही एंड स्टेज है, यही है सहज अवस्था। हमने कल जहां पे छोड़ा था वहीं वहीं से फिर वहां पर फिर से आएंगे, पर पहले में कुछ इस शब्द के अर्थ के हिसाब से कुछ पॉइंट्स ले रहे दास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि मन को शांति, मन को विश्राम, मन को चैन, मन की तृप्ति, मन को सदीवी खुशी, अविनाशी खेम, चाहे जे नानक सदा सिमर नारायण। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर चाहते है तेरे मन को परमानेंट सुख मिल जाए, टेम्पररी नहीं, तो नाम जप ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो भी सदा हमेशा जपता रहे, जपता रहे, जपता रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर का बिलोवना, बिलोवो मेरे भाई, बस बिलोता रहे, रसी को करता रहे, मक्खन निकलेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। साधो साधो विश्राम में आ जाए ना, सहज अवस्था में आ जाए, वो राजे महाराजों की भी परवाह नहीं करता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो किसी चीज की परवाह नहीं करता सिवाय उसके। वो रंग हंसे, रंग रोवे, चुप भी कर जाए, परवाह नहीं किसे केरी बाज सच्चा नाई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कभी हंसेगा, कभी रोएगा उसकी याद प्रेम में, कभी हंसेगा, वो सब कुछ परमात्मा की याद में करता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुनियावी नहीं, नुकसान हो गया तो रो दिए, ज्यादा पैसा कमा लिए तो खुश हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रंग हंसे उसके रंग में, रंग रोवे उसके रंग में, नाम के रंग में, चुप भी कर दे कभी चुप करके बैठ जाएगा, कोई बुलाएगा बोलेगा नहीं, परवाह नहीं किसे के ये बाज सच्चे नाई। उसे किसी की परवाह नहीं, बेपरवाह। कबीर जी के समय जो राजा थे, महाराजा थे, चिढ़ते थे कबीर जी से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसे मरवाने की इतनी बार कोशिश की, कबीर जी को मरवाने की कितनी बार कोशिश की, सिर्फ इस वजह से कि ईर्ष्या है, राजा महाराजा हम हैं, बड़े बड़े लोग मिलने आते हैं कबीर जी को झोपड़ी में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ईर्ष्या कि ऐसा क्यों। कबीर जी एक दिन चले गए राजा के पास, खुद ही मारने की कोशिश कर रहे, मर तो रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कितनी घटनाएं, हाथी को शराब पिला कर भेजा, कुचल दे से कबीर जी को बिठा दिया सामने, हाथी ने माथा टेक दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसी कितनी घटनाएं हैं, थक गया राजा, पर साथ में जिसके जाम गुरु होए वाले, तने क्या गर्भ दीजिए, जाम गुरु होए वाले, लख बाहे क्या कीजिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहां तू मेरे वाले हैं ता क्या मुझंदा, लख 84 मेदनी सब सेव करंदा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर जी चले गए राजा के पास, कहते हैं राजन तू मेरे से बेमतलब का कंपटीशन कर रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा मेरा कंपटीशन है ही नहीं, तेरा मेरा कोई मेल ही नहीं है। राजा कहता कैसे, देखो तू राजा है, तेरे पास दुनिया के सारे पदार्थ है, करोड़ों हाथी है, करोड़ों घोड़े हैं, तेरे पास अनलिमिटेड धन है, तेरा मेरा कोई मेल नहीं। राजा कहता तू ये आप ये कहना चाहते हो कि मैं बहुत अमीर हूं आप गरीब, कह लेंगे नहीं, तो समझा नहीं राजा, तेरा मेरा कोई मेल नहीं क्योंकि तू भिखारी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और मैं राजा, कहने का तू कैसे राजा है, कहने का जिसे तू भीख मांगता रहता है ना वो मेरा मित्र है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो मेरे हृदय में रहता है, जिसे तू रोज भीख मांगता है, सामान मांगता है, वो सामान देने वाला मेरा मित्र है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा मेरा कोई मेल ही नहीं है, तू क्यों मुझसे नफरत करता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कमाल की पंक्तियां, और ये पंक्तियां बाणी में है, श्रवण कीजिए।
कहे कभी मदन के माते हृदय देख बिचारी। कबीर जी कह रहे मदन के माते हे नशे में चूर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हे राजा नशे में चूर, अपनी ताकत के नशे में चूर, अपने धन के नशे में चूर, मदन के माते। कहे कबीर मदन के माते हृदय देख बिचारी, अपने हृदय में विचार कर क्या तुम कर लाख कोट अस हसती, तुम कर लाख कोट अस हसती। तेरे घर में तेरे पास लाखों करोड़ों घोड़े और हाथी हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हो तुम कर लाख कोट अस हसती, हम कर एक मुरारी। घर से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे पास मुरारी है, जिसके पास मुरारी है वो सारे सृष्टि का मालिक है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर ये मिलेगा कैसे? राम की शरण में आ जा, नाम की शरण में आ जा, नाम से जुड़ जा, मन विश्राम में आ जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कृष्ण जी के वचन याद कर लो, दुनिया का हर कर्म थकावट है, हर कोई भी काम सिवाय थकावट के कुछ नहीं है। इसीलिए तो भगत फरीद जी कहते हैं उठ फरीदा उजो साज, सुबह निवाज गुजार, जो सिर साज ना निवेश उसे कब उतार। कबीर सूता क्या करे, उठ के ना जपे मुरार, एक दिन सोवन होएगो लांबे गोड़ विसार। एक दिन ऐसा आएगा तू सोएगा, कोई उठाएगा तू उठेगा भी नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब उठ जा नाम जप ले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मरने के बाद तो विश्राम करना ही है, जीते जी जिसने विश्राम कर लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो भी शरीर का विश्राम है, ये आत्मा विश्व चक्र से नहीं छूटेगी। 84 लाख जोनियां बैठी है, अगर नाम जप लिया अवस्थाएं मिलती जाएंगी, वापस मनुष्य जन्म मिलता जाएगा। क्योंकि जिस अवस्था पर रुकेंगे, कल आपने घटना सुनी कितनी प्यारी थी, 1000 साल उसको लगा व्यर्थ चले गए तप करके नाम जप के, नहीं उसका फल मिला उसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपा हुआ तिल मात्र भी व्यर्थ नहीं जाता। गुरु अमरदास जी कहने लगे तेरे तप व्यर्थ नहीं गया, तेरे तप ने हमारे तक पहुंचा दिया तुझे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आवाज गुरु नानक पहुंच गए गुरु अमरदास जी के पास, व्यर्थ नहीं गया, जन्म पे जन्म मिलता है, व्यर्थ नहीं जाता। बाबा नानक जी कहते थे हमने अपने पिछले 100 जन्म देखे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर अगर जन्म मिलकर गुरु की गोद मिल जाए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नानक जी के वचन, कोई कहता है मुक्ति मिल जाए, कोई कहता है राज मिल जाए, राज ना चाहो मुक्त ना चाहो मन प्रीत चरण कमरारे। बाबा नानक जी कहते थे कभी नहीं कहते हमके मुक्ति मिल जाए, या ये भी नहीं कहते कि जन्म मरण मिट जाए, नहीं। हे गुरु नानक जितनी बार मर्जी भेज, जितनी बार मर्जी भेज, पर जितनी बार भी भेज अपने चरणों में रखना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपने चरणों में भाव अमृत वेला दे दे, कीर्तन की दात दे दे, सत्संगत दे दे, यही तो है गुरु के चरण। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और कौन से चरण ढूंढते हो? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैंने एक बार देखा, चलो वो भी मैं कुछ कह नहीं सकता, प्रेम है अपनी अपनी भावना है, पर बड़ा उनको बोले बड़े बड़े लोग होते हैं ना, तो सुखासन रूम में जो पलंग है ना, तो वहां बैठ के जो पलंग के पाए होते हैं ना उसको दबा रहा था एक आदमी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैंने कहा भाई क्या कर रहे हो? कहने गुरु साहब जी के चरण दबा रहा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। असली चरण क्या है हम समझ ही नहीं पाए। गुरु के चरण, गुरु के वचन जो मान ले, गुरु के चरण जुड़ उसके माथे पे लग गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु के वचन पे जिसका मन मान गया, जो गुरु ने कहा वो कर दिया, समझो चरण जुड़ उसके माथे पे लग गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ठीक है, वो जो कर रहा था उसकी मर्जी, मैंने टोका नहीं, क्योंकि महापुरुष ने मुझे एक बात कही थी, पहले मैं भी ऐसे ही था, टोक देता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और उल्टा सीधा बहुत कुछ बोल देता था, थोड़ा कट्टर था मैं तो इतना कट्टर था साध संगत जी, ये तो गुरु ने सुमत बख्शी। पर ज्ञान मिला कि ये प्रेम का खेल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
ये प्रेम का खेल है, यहाँ पर जोर जबरदस्ती से कुछ नहीं हो सकता। प्रेम से आप करोड़ों का जीवन बदल सकते हो, जबरदस्ती से एक का नहीं बदल सकते। ये ज्ञान लेने की बहुत जरूरत है आज के जमाने में। हमने अपनी कट्टरता से बहुत लोगों को तोड़ दिया। महापुरुष ने मुझे एक बात समझाई थी, कहते कोई किसी प्रकार भी जुड़ा है, किसी भी तरह से वो जुड़ा तो है ना, उसे कभी टोकना मत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि तेरे टोकने से अगर वो टूट गया तो लेखा कहाँ देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, टोक मत उसे, ये मत कह के ये मत कर, उसे ये कह के ये कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बात को समझना। गुरु नानक पाशाह ने भूमिया चोर से ये देखा कि चोरी छोड़ दे, सच पकड़ा दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, चोरी अपने आप छूट गई। बालक होता है, हाथ में चीज और नहीं देता, दूसरी चीज दो पहले छोड़ देता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सच पकड़ा दो, ज्ञान दे दो, अज्ञान तो अपने आप दूर हो जाएगा ना। नाम का दीपक जला दो, अमृत वेला दे दो, अमृत वेला से जोड़ दो, नाम से जोड़ दो, उसका अज्ञान तो वैसे ही दूर हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, आपको कुछ भी करने के लिए कहना नहीं पड़ेगा, सही रास्ते पे अपने आप आ जाएगा वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दो पंक्तियां पढ़ लेती है। साधो साधो हमने कहां तक विचार रखे थे कि जब सुरती में सिमरन शुरू हो जाता है तो एक समय ऐसा आता है जो सिमरन सुरत जोड़ने पर सुनाई देता है, बस अब सुर जोड़ने की जरूरत नहीं, चलता ही रहता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, पहले आहिस्ता आहिस्ता सुनाई देता है पर एक समय ऐसा आता है कि शोर मच जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इस सहज अवस्था के बहुत करीब है, तीसरी स्टेज चल रही है, चौथी नहीं, सहज अवस्था की चार स्टेज होती है, चार लावे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, चार पद हैं, चौथे पद में नहीं है, तीसरा पद है, चौथा पद तो मिलाप है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सहज अवस्था में जब सहज अवस्था की तरफ इंसान बढ़ता है तो एक समय ऐसा आता है कि शोर मच जाता है, इतनी जोर से सिमरन चलता है कि बाहर की आवाज़ें सुनाई देनी बंद हो जाती है। इंसान पहले बहुत आनंद लेता है, जो जिसे ये कृपा हो जाए गुरु नानक की, गुरु प्रसाद वर्त जाए, वो आनंद में चला जाता है। ये ऐसा आनंद है, संत तरसिंह जी मस्तवान वाले कहते हैं कि जो ज्ञान के परे है, जो लिखा नहीं जा सकता, जो अक्षरों में बयान नहीं किया जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कहो कबीर गूंगे गुड़ खाया पूछे ते क्या कहिए, गूंगे को गुड़ खिला के पूछो कैसे है तो वो तो नाचेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो बोल के बता ही नहीं सकता क्या स्वाद आ रहा है, बस यही स्वाद है जो नहीं लिखा जा सकता, नहीं बयान किया जा सकता। बयान तभी कोई चीज़ की जा सकती कि ये चीज़ इस तरह से है, वो चीज़ ऐसी है, जब उसका कोई तुलना ही नहीं है तो कैसे एक्सप्लेन किया जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, और ये तीसरा पद है, चौथा भी नहीं। इंसान चुप रहना शुरू कर देता है, मिलना कम कर देता है, आनंद लेता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इससे घर वाले भी परेशान होते हैं, बाहर भी परेशान होते हैं लोग कि कैसा हो गया ये, पहला अच्छा खासा था अब अहंकार ही हो गया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर वो किस किस खेल की किस अवस्था में है हमें नहीं पता ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इसीलिए कोई भी फैसला देने से पहले किसी के प्रति नहीं देना चाहिए, एक्चुअली देना ही नहीं चाहिए, हमारा काम ही नहीं है। ये बहुत कीमती वचन है, कोई पर इस पर चलता नहीं, लोग एक बात सुनते हैं और अपना फैसला दे देते हैं यूट्यूब पे अपने कमेंट्स में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, एक पक्ष सुनकर ही
स्वामी विवेकानंद जी लिख के गए हैं, लिख के गए, कहते ये बात मान लो और कोई मेरी बात मानो या ना मानो। स्वामी विवेकानंद जी उनकी आखिरी वचनों में से वचन है, जब तक 15 दिन किसी के साथ दिन रात ना रहो, 15 दिन किसी के साथ दिन रात ना रह लो, उसके बारे में अपने विचार व्यक्त करने की हिम्मत ही मत करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और हम तो एक दिन की बात नहीं, जिसको जानते भी नहीं उसके बारे में भी अपनी राय लिख देते हैं कि भैया ऐसा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी ने बात बताई और राय बना दी, हमारा हमें क्या पता कौन कैसा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किस अवस्था में विचर रहे हैं। मैंने ऐसे ऐसे महापुरुषों की संगत की, सात संगत जी गुरुसाहब जी कजूरी में कह रहे हैं, इतना कड़वा बोलते हैं, इतनी बुरी तरह से ट्रीट करते हैं, आप बोलोगे मुझे कभी इससे मिलना ही नहीं, वो जानबूझ के करते हैं ताकि लोग उनके पास ना आए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्यों आनंद ले सके सिमरन का। बाबा आनंद सिंह जी बार बार संगत के बीच में से 6-6 महीने गायब हो जाया करते थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 6 महीने बाद की तो जंगल में मिलते थे, समाधि में ली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ढूंढती रहती थी संगत कहाँ है कहाँ है, मिल जाते थे फिर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उनके वचन इतनी बार लिखे हुए आते कि बोलने का दिल नहीं करता, बोलने का दिल नहीं करता, पर क्या करे, गुरु नानक का हुक्म है इसलिए बोलना पड़ता है। तब कहते तब क्रोध आता है, गुस्सा आता है कि बोलने का मन नहीं करता, गुरु के हुक्म से बोलते हैं फिर भी मानते नहीं लोग। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपने को कहो तो ये वचन लिखे हुए इस प्रकार से, किसी को नाम जपने को कहो तो उसकी माँ मर जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अभी अवस्था जहां पर शोर मचा हुआ है, अभी आनंद ले रहे हैं, पर अब एक समय आ गया कि ये शोर बंद ही नहीं हो रहा, नाम का शोर है, नाम की धुन इतनी जोर से चल रही है कि आनंद है, पर अब ये धुन बंद ही ना हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर कई लोग टूट जाते हैं, कई लोग समझ नहीं पाते क्योंकि संतों की संगत प्राप्त नहीं होती, फिर गुरु कृपा करता है कोई मिलाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो यहाँ पर अहंकार कर जाए कि मैं कुछ बन गया हूं, उसे गुरु संतों के संगत नहीं देता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो घटना याद कर लो, बाबा मार नाम सिंह जी के पास कोई आ रहा है, महापुरुष कहने लगे भाई इसे इसकी झोली नहीं भरनी है क्योंकि अहंकार में आ रहा है, नित्यनेम बहुत है इसका, इस अहंकार में आ रहे के जाते ही महापुरुष पूछेंगे मांग क्या मांगता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसकी श्रद्धा नहीं बनने देनी, श्रद्धा तोड़नी है तो दाल की कटोरी पर झगड़ा करने लगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो आकर चला गया कि ये तो कैसे संत है जो दाल की कटोरी के लिए लड़ रहे सेवादार से कि दाल मैं खाऊंगा, दाल मैं खाऊंगा। बहुत श्रद्धा नहीं बनने दी, क्यों नहीं बनने दी, अहंकार है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस पूरी प्रक्रिया में दास ने कल भी कही थी, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पूरी प्रक्रिया में, अगर मन में एक बार भी ये बात आ गई कि ये मैं कर रहा हूं तो ये हो रहा है, अवस्था बन रही है, मैंने ये अवस्था पा ली, वहीं पर ही रुक जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बल्कि नीचे भी गिर सकती है, आगे बढ़ने का तो सवाल ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फिर इंसान जब अवस्था गिरती है, गुरु के आगे रोता है, तो गुरु तरस करके फिर संतों की संगत बख्शता है। संतों की संगत के बिना, पूर्ण संतों की संगत के बिना बात बन ही नहीं सकती। ये लिखा के ले लो, मैं नहीं कह रहा, गुरु नानक पाशा कह रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई कहे कि बिना संतों की संगत के मैं इस अवस्था को पालूं, हो ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये बढ़ियाई दी है अपने संतों को उसने, बढ़ियाई दी है। बड़े बड़े ऋषि मुनि त्यागी बाबा आनंद सिंह जी के पास आते थे रास्ता पूछने, क्योंकि आवाज आती थी जाओ इनके पास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर समय के कोई संत होते हैं, एक समय के अगर कोई कमाई कर रहा होता है तो उसको रास्ता दिखाने के लिए आवाज आती है, जहाँ इसके पास, क्योंकि वो अकेला बैठ के भक्ति कर रहा है, रास्ता समझ में नहीं आ रहा, रो रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक ऋषि ने बहुत तप किया, छोटी सी बात बता के आगे बढ़ेगा, बहुत तप किया, बात नहीं बनी, आखिर में आवाज आई बाबा आनंद सिंह जी, एक छवि प्रकट हुई, उसने देखा बाबा आनंद सिंह जी के दर्शन, चल पड़ा। बाबा नानक सर पहुंचा, बाबा आनंद सिंह जी भोरे में जमीन में भोरा करके वहां पे बाबा जी बैठे, महापुरुष बैठा करते थे। उसकी वजह ये नहीं कि भोरा बना के बैठने लग जाओ, उसकी वजह पुराने जमाने में एक अलग बात होती थी कि
एसी वगैरह होते नहीं थे, गर्मी बहुत होती थी, जमीन के नीचे ठंडक होती थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आवाज शोर अंदर जाता नहीं था, मन जुड़ जाता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो सेवादार के पास आके कहने लगा वो ऋषि कि मुझे बाबा नरसिंह जी के दर्शन करने। कहने लगे अभी तो समय बाहर आने का, बैठ जाओ। तो ऋषि ने अपनी खड़ाव वहां उतारी और पेड़ के नीचे बैठ गया। बाबा नंद सिंह जी भोरे से बाहर आए, ऋषि की तरफ देखा, लाइन लगी हुई लोगों के मिलने की, बड़े बड़े राजे महाराजे लाइन में खड़े मिलने के लिए बाबा नंद सिंह जी को। बाबा नंद सिंह जी की इतनी ऊंची अवस्था, और बाबा नंद सिंह जी ने क्या किया, उस ऋषि की खड़ाव उठाई, अपने माथे पे लगाई और रख के चले गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ऋषि रो पड़ा, कोई सवाल ना उसने किया ना कोई जवाब बाबा नंद सिंह जी ने दिया, और ऋषि खड़ाव पहनकर माथा टेक के चला गया। किसी ने पूछा भाई तुमने सवाल पूछा नहीं, कहने लगे बिना पूछे ही जवाब दे दिया उन्होंने। एक ही चीज की कमी है जिसकी वजह से प्राप्ति नहीं हुई, अहंकार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं मन में ये सोच के आया था कि इनके आगे झुकूंगा कि ये पहले झुकेंगे कि मैं पहले झुकूंगा, कि मैं इतना बड़ा तपस्वी हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपने अहंकार की वजह से मुझे प्राप्ति नहीं हुई, ये आज मुझे ज्ञान हो गया। उन्होंने ज्ञान दे दिया, अगर प्राप्ति करनी है तो ये विनम्रता ला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब कोई भी आप नाम जपने बढ़ते हो आगे, ऑटोमेटिक सिस्टम है निरंकार का, आपको कोई ना कोई ज्ञान देने वाला मिल जाएगा, बशर्ते मन में विनम्रता हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब इसके बाद क्या होता है, बड़ी कमाल की घटना है। अब ये शोर बंद नहीं हो रहा, संत अत्तर सिंह जी मस्तवाड़ ने उसे ज्ञान दिया गुरुमुख को, भाई शोर बंद हो जाएगा, थोड़ा समय और सहन कर ले, ये एक फेस है, इसको आनंद ले ले, चाहे शोर है, ये शोर नाम का है, बंद होगा। समय आया, बंद हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बड़ी ध्यान से सुनना, बंद हो गया, नाम चलना ही बंद हो गया। अब आनंद है, आनंद में बैठा है, एकदम आनंद है, मन आनंद में लीन है, पर कोई नाम नहीं चल रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ध्यान से सुनना इस बात को, आनंद है, मन आनंद में है, खुशी में है, खेड़े में है, चाव में है, एक अलग सा आनंद चल रहा है, पर नाम नहीं चल रहा, नाम चल ही नहीं रहा, परेशान हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब यहां पर कई घबरा जाते हैं इस अवस्था में आके, उन्हें यह लगता है कि हमारा नाम बंद हो गया, हमारी स्तर गिर गया, हमारी अवस्था गिर गई, मन नहीं जुड़ रहा, उन्हें ऐसे लगने लग जाता है, क्योंकि आदत पड़ी है ना कि नाम जपना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतने सालों की मेहनत है कि नाम जपना है, नाम जपना है, नाम जपना है, नाम सूरती से जोड़ना है, नाम हृदय में चल रहा है, नाम परा में चल रहा है, अब नाम आगे बढ़ रहा है, अब दसम द्वार भी हो गया, सब हो गया, अब यहाँ पहुँचने के बाद नाम बंद हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी लग रहा है डर कि मुझसे कोई भूल हो गई, और ये पहुंचे गुरुमुख भागकर बाबा नंद सिंह जी के पास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, रास्ता मिल रहा है। बाबा नंद सिंह जी के पास जाके सारी विद्या बताई कि जोर से सिमरन चल रहा था और वो नाम बंद हो गया है, मेरी अवस्था गिर गई। बाबा नंद सिंह जी मुस्कुरा पड़े। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे नहीं गुरुमुख, इस अडोल अवस्था, इस आनंद को प्राप्त करने के लिए तो मेहनत की थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आनंद है ना, कहने का आनंद बहुत है, पर सिमरन नहीं चल रहा, आवाज नहीं आ रही। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे कभी अब ऐसे होगा, आनंद आएगा, कभी सिमरन सूरत में शुरू हो जाएगा। अभी सूरत जोड़नी पड़ेगी पहले जैसे, जैसे पहली अवस्था थी ना कि ध्यान दो सूरत में तो चलेगा, कभी वो अवस्था आएगी, कभी ये अवस्था आएगी, बीच की सारी अवस्था गायब। वो कहने लगे ऐसा क्यों, बाबा नंद सिंह जी ने समझाया डिटेल में, सारी मेहनत करके अब मेहनत खत्म। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब एग्जाम्पल दिया कि फल खा रहे हैं तो फल का रस आता है, अब फल खाने की मेहनत नहीं है पर फल का रस आ रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब नाम जपने की मेहनत नहीं रही पर नाम का आनंद आ रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बात पकड़ में आ रही है, फल खाओ तो फल का रस आता है, फल खाने में मेहनत है ना, छिलो काटो फिर उसको चबाओ, अब ना चबाना है ना खाना है, कोई मेहनत नहीं, ना तोड़ना है ना लाना है, अब बस फल का रस मुंह में है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव नाम जपने की जितनी भी अवस्थाएं थी सब पार करके अब नाम जपना बंद,
अब ये अवस्था जो होती है, बाबा नंद सिंह जी ने समझाया बड़ी डिटेल में, कहने लगे जब तक सुरती में नाम चलता है और जब तक ये वाली अवस्था है, जोर से नाम चल रहा है, सुरती में चल रहा है, तब तक परमात्मा से मिलाप नहीं होता है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, आत्मा और परमात्मा में दूरी बनी रहती है। बड़ी ध्यान से सुनना इस बात को, जब तक नाम सुरती में चल रहा है आत्मा और परमात्मा की दूरी बनी रहती है। जिस दिन सिमरन बंद हो गया आत्मा परमात्मा एक हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो ये सवाल पूछा गुरुमुख ने, ये कैसे हो सकता है कि जहां परमात्मा से मेल हो नाम बंद हो जाए, नाम ने तो परमात्मा से मिला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह ने समझाया कि जब लोहे को लोहे से जोड़ते हैं, बड़ी ध्यान से समझना, जब लोहे को लोहे से जोड़ते हैं तो वेल्डिंग रॉड का इस्तेमाल करते हैं। वेल्डिंग रॉड का काम है लोहे को लोहे से जोड़ देना, लोहा एक हो गया वेल्डिंग रॉड गायब हो गई, वेल्डिंग रॉड पिघल के साथ मिल गई गायब हो गई, अब लोहा लोहे से जुड़ गया, लोहा एक हो गया है। सिमरन का काम इतना था, माध्यम था सिमरन, जो सारी प्रक्रिया थी सिमरन नाम, ये माध्यम है आत्मा को परमात्मा से मिलाने का। जब ये आत्मा को परमात्मा से मिला देती है, आनंद की अवस्था प्राप्त, सहज अवस्था प्राप्त हो जाती है, वहां पर सिमरन बंद हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब सिमरन नहीं है, अब बस आनंद ही आनंद है। ये अवस्था अब चौथे पद में मिलेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब आगे यही अवस्था आएगी, उसे समझाया। कितनी गहरी बात है सत्संग जी, हमारी समझ के बाहर तो है, मैं मानता हूँ मेरी समझ के भी बाहर, पर गुरु नानक मेहर करेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। विश्वास रखना ये मेहर करेगा। अगर उसने ये प्रकरण बुलवाया है तो किसी को रास्ता मिलना होगा। सहज आनंद आखिर अवस्था है ये, जब मिलाप हो जाए, सिमरन खत्म, गाल ना खत्म, नाम जपना खत्म, अब विश्राम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब राम की शरण में आ गए, अब नाम की शरण में आ गए, अब आत्मा परमात्मा का मेल हो गया है, अब सिर्फ आनंद है। द हाईएस्ट स्पिरिचुअल स्टेट कहा गया है इसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। परमानंद जिसे कहते हैं, परम आनंद की स्थिति, ये सहज अवस्था है। और इसके गुण क्या है, ये कमाल है। इसमें आदमी सुख दुख एक समान हो जाता है, प्रॉफिट लॉस एक समान हो जाता है, मान अपमान इससे ऊपर उठ जाता है। इंसान की सुरत परमात्मा से मिल गई ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अष्टावक्र जब राज दरबार में गए राजा जनक के, तो वहां पर बंदी नाम का एक बहुत बड़ा महाज्ञानी था, जिसने अष्टावक्र को देख के, पहले तो आपको सारी घटना पता है शॉर्ट में बता दे, सारे मंत्री हंसने लग गए, क्योंकि राजा जनक ने कहा मुझे ब्रह्म ज्ञान कौन देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो मुझे ब्रह्म ज्ञान देगा मैं उसे अपना गुरु धारण कर लूंगा। अष्टावक्र पहुंच गए राज दरबार, सब देख के हंसने लग गए। तो अष्टावक्र वापस जाने लगा, तो राजा ने कहा कि वापस क्यों जा रहे हो। कहने लगा मुझे क्या पता था, मुझे लगा यहाँ पर ज्ञानियों की सभा है, यहाँ पर तो चमड़े के व्यापारियों की सभा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो राजा ने पूछा ऐसा क्यों कह रहे हो। कहने लगे ये मुझे शरीर देखकर हंस रहे हैं, मेरा चमड़ा देखकर, क्योंकि अष्टावक्र जब चलते थे ना शरीर में 8 बल पड़ते थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 8 बल पड़ते थे, इसके पीछे भी एक घटना है क्यों पड़ते थे, कर्म करते वक्त डरना चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो पहलू बाद में लेंगे। तो सब चुप कर गए, कह लगे इन्होंने मेरी आत्मा नहीं देखी, इन्होंने मेरा ज्ञान नहीं देखा, इन्होंने मेरा शरीर देखा और हंसने लग गए, तो ये चमड़े के व्यापारी तो हैं सारे, तो चुप कर गए। तो वहां के जो बंदी था, बंदी भाव उसका नाम था बंदी महाज्ञानी, उसने कुछ सवाल किया अष्टावक्र से, अष्टावक्र जी ने सवाल के जवाब देके उसे चुप करा दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ऐसे ऐसे जवाब दिए कि सारे ज्ञानी चुप करके, कि इतना महाज्ञान, जब इतना ज्ञान दिखा, राजा जनक उठा अपने सिंहासन से, चरण पकड़ लिए कि मुझे ब्रह्म ज्ञान दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अष्टावक्र ने कहा ब्रह्म ज्ञान ऐसे ही मिल जाएगा, उसके बदले में क्या देगा। कहने लगे सब कुछ आपको दिया, तन मन धन सब आपका। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। केवल तन नहीं, केवल मन नहीं, केवल धन नहीं, तीनों आपको दिए, मुझे ब्रह्म ज्ञान दे दो। तो अष्टावक्र ने सर पे हाथ रख दिया, जो दास बात कहता है, अगर गुरु चाहे एक सेकंड में दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। पर इसके पीछे भी वजह होती है, ऐसे नहीं होता। महापुरुष समझाते थे राजा जनक
दही जमी हुई थी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, दही जमी हुई थी, सिर्फ लिड़कना था मक्खन बाहर आ गया। दही जमाने में कई जन्म लग जाते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव नाम का जाग लगा हुआ था उसे, कई जन्मों से नाम जपता था। सबसे बड़ा धर्मी राजा हुआ राजा जनक। वाणी में अगर किसी राजा की उस्तुति की गई तो राजा जनक की, भगत वड्डा राजा जनक है जिन्हें सिमरन कियो विवेक, एक कड़ी के सिमर ने पापी तरे अनेक, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बड़े भगत का दर्जा दिया है राजा जनक को, और राजा जनक की घटनाएं गुरु नानक देव जी के समय तक, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बात ही अलग है, राजा जनक बहुत बहुत ही ऊंची अवस्था वाला हुआ है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो अब जब राजा जनक ने सर पे हाथ रखा, ब्रह्म ज्ञान हो गया, सहज अवस्था की प्राप्ति तत्काल हो गई। ये सवाल बंदियों ने किया, बंदी महाज्ञानी ने कि इतनी जल्दी इसे कैसे प्राप्ति हो सकती है, कहने लगे दही जमा हुआ था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तैयारी हो चुकी थी इसकी, सिर्फ तन मन धन सौंपने की जरूरत थी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसने आपा आप हमें सौंप दिया, हमने ज्ञान दे दिया। अब राजा जनक कहता है कि गुरु जी आप राजगद्दी पे बैठो, मैं जंगल में जा रहा हूँ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं त्यागी होने जा रहा हूँ, अब मैं नाम का रस लूंगा जो आपने मुझे दिया, अब मैं उस रस को पीना चाहता हूँ। अष्टावक्र ने कहा नहीं राजन, अब कोई फर्क नहीं पड़ता, तू राजगद्दी में बैठे कि जंगल में बैठे, तेरे लिए एक समान है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब तुझे कोई दुख नहीं होगा अगर राजकोष में से धन खत्म हो जाए या बढ़ जाए, तुझे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि तू सहज अवस्था को पा गया है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब तुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तेरा कोई अपमान करेगा या तेरा कोई सत्कार करे क्योंकि तूने सहज अवस्था को पा लिया है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि वो तेरा है ही नहीं, वो मेरा है मान अपमान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन तेरा है ही नहीं, तूने मुझे दे दिया, मैंने तुझे नौकर बनाकर राजगद्दी पे बिठा रहा हूँ, अब तेरा नहीं है, नुकसान तेरा नहीं, फायदा तेरा नहीं, मान अपमान तेरा नहीं, सुख दुख तेरा नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तन मन धन जब मुझे दे दिया तो तेरे मन के सुख दुख मेरे, शरीर के सुख दुख मेरे, मान अपमान मेरा, धन का नुकसान फायदा मेरा, तेरा कुछ भी नहीं, तू नौकर बनकर राजगद्दी पर बैठ और सहज अवस्था का आनंद ले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये ज्ञान है, जब तक मालिक बने बैठेंगे दुखी रहेंगे, अपने ही दुकान में नौकर बन के बैठ जाओ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मालिक को चिंता होती है सैलरी देनी है, लाइट का बिल भरना है, ये होना है, ग्राहक नहीं आया, नौकर को चिंता होती है आए नहीं आए, उसे अपनी सैलरी चाहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बोलेगा सेठ जी मुझे पगार दो, समा हो गया, एक तारीख हो गई, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तुमने कितना कमाया मुझे कोई लेना देना नहीं, नौकर बन जाएंगे टेंशन खत्म, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब तक मालिक हैं चिंता में बैठे रहेंगे। ये तो छोटी सी बात बीच में आ गई, पर अगर सहज अवस्था तक पहुंच गए, पहुंचना तो है ही, जब जिस दिन पहुंच गए, अब मैं कहता हूँ सहज अवस्था तो बहुत दूर है। अगर दास ने पहले भी कहा था, देखिए कई लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि वाणी जोर जोर से पढ़ें कि वाणी सुन लिया करें पाठ लगा के। गुरु साहब जी फरमाते हैं कहते पवित्र सुनते हैं पुनीत, जो पढ़ते हैं वो पवित्र है पर जो सुनते हैं वो पुनीत है। कथा करना बड़ा आसान है, सुनना बड़ा मुश्किल है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुनने के लिए कंसंट्रेशन चाहिए, बोलने के लिए पूरी कंसंट्रेशन नहीं चाहिए, मैं इधर उधर ध्यान करके कुछ भी बोल सकता हूँ, पर सुनने वाले का ध्यान अगर हिला तो बात निकल गई, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुनने की कला बहुत इंपॉर्टेंट है। वाणी में कहा है पवित्र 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 पुनीत, अगर कोई ध्यान से सुन ले, सुनने का फल तीन गुना ज्यादा है पाठ करने से, बशर्ते सुरत उसमें हो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर ध्यान सुनने में है तीन गुना फल है सुनने का करने से, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर सिर्फ इतना ही कर लिया ना गुरु नानक की मेहर से कि 5 मिनट 10 मिनट बैठ कर सुन लिया, आस्ते आस्ते समय बढ़ता गया, पाठ जो कर रहे हैं वो सुन भी रहे हैं, बहुत जल्दी आगे बढ़ जाएंगे। बाकी कृपा गुरु नानक की बरतेगी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। साधो राम शरण विश्राम। गुरु रामदास जी से सवाल किया था संगत ने कि पाछा शब्द पढ़ते हैं रोज, कर्मी सहज ना उपजे बिन सहज ऐसा ना जाए, हमने मन तो वो शब्द लागो शब्द है ना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका भाव क्या है, सहज अवस्था क्या है? गुरु रामदास जी ने वो शब्द उच्चारण किया, उस पर फिर प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
गुरु अमरदास जी का शब्द समझाया, एक्सप्लेन किया, और फिर एक घटना सुनाई गुरु रामदास जी ने। सहज अवस्था किसे कहते हैं, सहज अवस्था का गुण क्या है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव अब सहज अवस्था तक पहुंच गया जो, उसके बाद क्या होता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब तो हर घटना ही चमत्कार है फिर तो, क्योंकि कोई भेद ही नहीं रह गया ना। हर हर जन दोए आत्मा परमात्मा से मिल गई, हर हर जन दोए एक है विचार के चिनाई, जलते उपज तरंग जो जल ही बिखे समाए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब हरि और हरि का जन एक हो गए, अब कोई दूसरा विचार ही नहीं। आइए दो पंक्तियां गा लेते हैं। शब्द समझाने गया तो बहुत समय लग जाएगा। शॉर्ट में तत् है, सवाल पूछा है गुरु अमरदास जी ने, खुद ही सवाल पूछा है, खुद ही जवाब दिया है कि क्या करे जिससे भ्रम डर दूर हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वहम भ्रमों को डर में हम जीते हैं ना, ये ना हो जाए वो ना हो जाए, शनि शुक्र पता नहीं क्या क्या, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डर ही है ना, ये जितने भी डर है इसे वहम भ्रम कहा गया है। ये सारे डर खत्म हो जाएंगे अगर सहज को प्राप्त हो गए। सहज के रास्ते पर केवल चल ही पड़े, पाच्छा कह रही प्राप्ति नहीं, चौथा पद नहीं, पहले कदम ही उठा लिया अगर सहज की तरफ, भाव कानों से सुनना शुरू कर दिया ध्यान देकर, तो डर खत्म हो जाएंगे, निर्भाव हो जाएगा, तो किसी चीज़ का डर नहीं सताएगा तुझे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मंत्र जादू टूना नींबू मिर्ची काली बिल्ली किसी चीज़ का डर नहीं रहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कमाल नहीं है, इतने बड़े हम और इतने नींबू से डरते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रास्ते में गिरा हो तो लेफ्ट राइट होके जाते हैं कि पता नहीं क्या हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बचपन से डाले हैं ना डर, बचपन से डाला, हमें काबू में करने के लिए डर फैलाए गए। डरेंगे तो जाएंगे, पूछेंगे क्या करें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किसी के पास जाने का कारण एक ही होना चाहिए, प्रेम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। डर के नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और आखिर में तत् ये दिया गुरु अमरदास जी ने कि सिंपल सी बात है, ये डर हृदय में है, मन में है, और मन में डर इसलिए क्योंकि मन पे मैल चढ़ी हुई है संस्कारों की, पापों की, कई जन्मों की। अगर ये मैल उतर जाए तो सवाल किया मैल कैसे उतरे, मन तो शब्द लागो
मन तो शब्द लागो, मन तो शब्द लागो, मन तो शब्द लागो, हर सो रहो चित लाए, हरस्यों रहो चित लाए, मन तो शब्द लागो, मन तो शब्द लागो, जरूरी समझता है। जो जिस अवस्था हो गई आत्मा परमात्मा का मेल हो गया, ये अवस्था परमानेंट नहीं रहती। मैं हर से बोलिए धन गुरु नानक, आनंद की जो अवस्था है कभी टूटेगी कभी बनेगी। बाबा आनंद सिंह जी ने जवाब दिया, हाँ ये बार बार होगा, पर जैसे ही अवस्था टूटे आनंद की अवस्था बन गई। और इसमें एक और पहलू आता है, इसमें बहुत कन्फ्यूजन होती है लोगों को, बड़ी नींद आती है। फिर हर से बोलिए धन गुरु नानक, पहले नींद को जीता है। इस अवस्था तक पहुंचने के लिए आदमी की नींद 2-2.5 घंटे हो जाती है, बहुत हो गया 2-3 घंटे, क्योंकि नींद बंद हो जाती है, आनंद आता है, थोड़ा सो के बहुत हो जाता है। और जब आनंद की अवस्था प्राप्त होती है, सिमरन बंद हो जाता है, तो इतनी मीठी नींद आती है कि आदमी 8-8, 10-10 घंटे फिर सोना शुरू कर देता है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर बाबा आनंद सिंह जी कहते हैं सावधान रहना पड़ेगा, ये नींद अब चौथे पद में पहुंचने के लिए रुकावट है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। चौथा पद क्या है? ये जो बार बार अवस्था बन रही है, आवाज टूट रही है, जब अवस्था टूट जाए तो फिर से सुरती से सिमरन करना है, वहाँ जोड़ देना है, फिर से अवस्था बन जाएगी आनंद की। कभी कभी ये होगा, कभी वो होगा, कई दिन ऐसे चलेगा, कई दिन वैसे चलेगा, पर ये करते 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 फिर उसका गुर प्रसाद वर्त जाएगा, फिर वो परमानेंट जो स्टेज मिलेगी ना, फिर एक बार जो आनंद मिल गया वो परमानेंट सहज अवस्था फिर नहीं टूट सकती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, उसका गुरु प्रसाद वर्तता है। ये जो कन्फ्यूजन है नींद की, इसके ऊपर बहुत बड़ा टॉपिक है, पर अभी और नहीं लेगा दास, गुरु मेहर करे अगले साल से ही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, मन तो वो शब्द लागो। इस मन को धोने के लिए शब्द का जाप जरूरी है। गुरु अमरदास जी ने तत्व बता दिया, जो दास स्टार्टिंग से कह रहे हैं, जो गुरु साहब जी हमें शुरुआत से समझा रहे हैं, बार बार दास रिपीट कर रहे हैं कि मन इस पे मान जाए, वाह गुरु बोले, कान में आवाज जाए, ध्यान कान से जुड़ जाए, शब्द से जुड़ जाए। इसे कहा है शब्द गुरु सुरत तुन चेला, शब्द गुरु है, सुरत उससे जोड़ देनी है धुन से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, चेला बन जाए सुरत, गुरु संभाल लेगा सुरत को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मन तो वो शब्द लागो, राम शरण बिश्रामा, राम शरण की सेवा,
दुख सोग परसे जहनान सोमूरत है की सेवा, किसी भी प्रकार के बंधन में नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरुनाथ। धन गुरुनाथ हरख शोक, न खुशी न गम, जिसे छू न पाए सो मूर्त है देवा। बेटा रुक जाए करो एक मिनट। सो मूर्त है देवा, वो भगवान की मूर्त बन जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भक्त में और भगवान में अब कोई फर्क नहीं रह गया अगर सहज अवस्था की प्राप्ति हो गई। ये मिलाप है, यही मोक्ष है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यही जन्म मरण से निवृत्ति है, आत्मा का परमात्मा से मिलन। ये बातों से नहीं होगा। अमृत वेला संभालो, नित्यनेम संभालो, थोड़ा सा ध्यान दो। नोटों की गड्डी गिनने में कैसे ध्यान देते हैं, नाम जपने में वैसा, कम से कम नाम को नोट जितनी वैल्यू तो दे दो। फिर से बोलिए धन गुरुनाथ। अगर कोई बीच में बुलाए वापस गिनते हैं, थोड़ी वैल्यू दे दो नाम को, जबकि वैल्यू इसकी उससे करोड़ों अरबों गुना ज़्यादा है।
कोई वैल्यू ही नहीं है एक्चुअली में, बेशकीमती है, पर कम से कम इतनी वैल्यू दे दो, नाम जपो, नाम जपो, सूरत जोड़कर, ध्यान जोड़कर, गुरु मेहर करे, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई, अमरी करो हाथ दे रचा, पूर्ण होए चित के इच्छा, तब चरणन मन रहे हमारा, अपना जान करो प्रत पारा, हमरे दुष्ट सब है तुम कावो, आप हाथ दे मोए बचावो, सुखी बसे मोरो परवारा, सेवक सिख सब है करतारा, मोर अच्छा निज कर दे करिए, सब बैरन को आज संगरिए, पूर्ण होए हमारी आशा, और भजन के रहे प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या, जो पर चाहो सो तुम ते पाऊं, सेवक सिख हमारे तारी है, जन सत्र हमारे मारी है, आप हाथ दे मुझे उभरी है, अर्ध काल का त्रास नवरी है, हो जो सदा हमारे पछा, सिर्यस तुझ जो करियो रचा, राख ले मुझे राखण हारे, साहिब संत साहिब प्यारे, दीन बांध दुष्टन के हंदा, हो पुरी ततर दस कंता, काल पाए ब्रह्मा बप तरा, काल पाए सब जो अवतरा, काल पाए कर विषण प्रगासा, सकल काल का किया तमासा, जवन काल जो की शिव कियो, वेद राज ब्रह्मा जो थियो, जवन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है ताए हमारा, जमन काल सब जगत बनायो, देव दैत जग छन उपजायो, आद अंत के अवतारा, सोई गुरु समझो हमारा, नमस्कार तिस ही को हमारी, सकल प्रजा जिने आप सवारी, सेवकन को शिव गुण सुख दियो, सतरन को पल मोहबत कियो, कट कट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पछानत, चीटी ते कुंजर अस्तोला, सब पर कृपा दृष्ट कर भूला, संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी, एक एक की पीर पछान है, कट कट के पट पट की जान है, जब उदकर्क करा कर तारा, प्रजा तर्क तब दे अपारा, जब अकर्क कर तो कब हो, जेते बदन श्रेष्ठ सब दार है, आप आपने बोझ उतार है, तुम सब ही ते रहत निरालम, भेद भेद अरे आलम, निरंकार निर्विकार निर्लंब, आद अनिल अनाद असंभ, तांका मूढ़ उचार तो भेदा, जाको पेव न पाप तो भेदा, तांको कर पान अनुमान, महा मूढ़ कच भेद न जाने, महान देव को कहत सदा शिव, निरंकार का चिन्हत न पेव, आप अपनी बुद्ध है जेती, अंगत पिन पिन तोय तेती, तुमरा लखा न जाए पसारा, कुछ सजा प्रथम संसारा, एक रूप अनूप स्वरूपा, रंग पयोरा व कई कोपा, अंडज जेरज से तज कीनी, कुछ खान बहो रच देने, कहूं कुल राजा हव बैठा, समट प्यो संक्रिय फैठा, सगरी सृष्ट दिखाए अचंभव, आद जुगाद स्वरूप से अंभव, अब रक्षा मेरी तुम करो, त्योहार सिख संगरो, दुष्ट जिते उठवते उत पाता, सकल मलेश करो रण काता, जे अस तुझ तव सरणी परे, जिनके दुष्ट दुख तव मरे, पुरख जवन पग परे तिहारे, जिनके तुम संकट सब तारे, जो कल को एक बार ते है, आके काल निकटने है, रक्षा होई ताए सब काला, दृष्टि अरिष्ट करे तत्काला, कृपा दृष्टन जाए निहरो, आके ताप तनक मोहर हो, और तो सिद्ध कर्म सब होई, दुष्ट छा छै सके न कोई, एक बार जिन तुम्हें संभारा, पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा, दुष्ट लोग ते रहा, खड़ग के हित में शरण तिहारी, आप हाथ दे ले ओ उबारी, सर्व डोर मोह सहाई, दुष्ट लोग ते ले ओ
बचाए। खड़ग कीत में शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारे। सर्व टोर मोसाय दुष्ट दुख दे ले ओ राम कली मोहल्ला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया राग रतन परवार परियां शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सो पावे सच्चे सैल क्या नाईं घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुक्का सब गवाईया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पुजाईया सबागे घर सबागे सबद वाजे कला ज करतारिया पांच दूत बस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कहते पवि सतगुरु रे अपर पूरे बिनवंत नानक गुरु चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी वाहे गुरु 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 वाहे शक्त काल नानक ते मुखे उजले खेती छोटे नाल बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी
ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे।
जय गुरु जी की।